क्या आपको पता है डॉल्फिन्स जैसे क्यूट जानवर बिना किसी कारण के दूसरे जानवरों को सिर्फ मजे लेने के लिए मार देती हैं, जैसे कि पोर्पोइज। साइंटिस्ट भी पता नहीं लगा पाए कि जब डॉल्फिन्स पोर्पोइज को खाती ही नहीं तो मारती क्यों है। और बस इतना ही नहीं, ये मासूम से डॉल्फिन्स नशा भी करते हैं। दरअसल जब इन्हें कोई जहरीली पफर फिश मिलती है तो पहले तो इनका ग्रुप उसका फुटबॉल बनाकर खेलते हैं, उसके बाद उसे थोड़ा सा चबाकर थूक देते हैं, जिससे पफर फिश का थोड़ा सा जहर ही डॉल्फिन्स के अंदर जाता है और ये नशे में धुत हो जाते हैं। फिर बिना वजह वेल्स को जाकर उंगली करते रहते हैं।